विश्व भारती शांति निकेतन में काव्य पाठ करने का अवसर मुझे प्राप्त हुआ, जहाँ गुरुदेव की आत्मा निवास करती है। मैं आप सबके सम्मान में अपनी 4-5 छोटी कविताएं सुना रहा हूँ। ये कविताएं हल्के फुल्के ढंग से कुछ गंभीर बातें कहने की कोशिश हैं। संचालक महोदय ने मेरे पहले संग्रह से एक गंभीर कविता की प्रारंभिक पंक्तियाँ उद्धृत की हैं, लेकिन मैं जो कविताएं सुना रहा हूँ, जब मैं मंच पर आया था तो मैंने 2 बातें अपने लिए तय की थी। एक कि मैं लंबी कविताएं नहीं सुनाऊंगा, और दूसरी कि मैं बहुत गंभीर कविताएं नहीं सुनाऊंगा। लेकिन मैं विश्वास दिलाता हूँ कि ये कविताएं अगंभीर नहीं हैं। इनमें सहजता से हल्के फुल्के ढंग से कुछ गंभीर बातें कही गई। ये सभी कविताएं या तो छंदोबद्ध होंगी या छंदाभासी होंगी। मैं शुरू कर रहा हूँ। कविता का शीर्षक है गुरु बानी। यह कविता मैंने बनारस में लिखी थी। मैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय का विद्यार्थी रहा हूँ। एक बार मैं कबीर के जन्म स्थान लहरतारा गया, और जब उसके गर्भगृह में गया तो देखा कि महंत जी खैनी के लिए परेशान हैं। तो मुझे बड़ा अजीब लगा कि सिद्धि के लिए नहीं, धर्म के लिए नहीं, महंत जी खैनी के लिए परेशान हैं। तो मुझे अपने समय में शिक्षा और धर्म के क्षेत्र में जो पाखंड है, इसको पकड़ने का एक अवसर मिला, और वहीं सीढ़ियों पर बैठकर मैंने इसकी प्रारंभिक पंक्तियां लिखी और बाद में पूरी की। सुने, गुरु बानी। भाषा वही रखी है साधुओं वाली। एक गुरु अपने शिष्य से कह रहा है, खैनी चूना बिंदुख दूना सब जग सूना लागे है। खैनी चूना बिंदुख दूना सब जग सूना लागे है। मैं तो मैं नाही हूँ बचवा तू भी तू ना लागे है। खैनी चूना बिंदुख दूना सब जग सूना लागे है। मैं तो मैं नाही हूँ बचवा तू भी तू ना लागे है। राम नाम से जी उछटे है जब से डिबिया खत्म भई। राम नाम से जी उछटे है जब से डिबिया खत्म भई। आकुल मनवा सिमरन पथ से किधरो किधरो भागे है। राम नाम से जी उछटे है जब से डिबिया खत्म भई। आकुल मनवा सिमरन पथ से किधरो किधरो भागे है। थोड़ा मक्खन लगा रहे हैं। तू तो बचवा दया धर्म का बड़ा धनी है, कर्मठ है। तू तो बचवा दया धर्म का बड़ा धनी है, कर्मठ है। नेम जोग व्रत संयम में भी सब भक्तन से आगे है। तू तो बचवा दया धर्म का बड़ा धनी है, कर्मठ है। नेम जोग व्रत संयम में भी सब भक्तन से आगे है। जा बचवा चुपके से लई हो चमटोली से चुटकी भर। जा बचवा चुपके से लई हो चमटोली से चुटकी भर। मेरा नाम न ली हो कई हो नया भगतवा मांगे। इसमें जो मागे शब्द है वो मांगे नहीं है। ये मागे मैंने रविंद्रनाथ से ही लिया है। तब शुभ आशीष मांगे। और ये कविता है, और ये सारी कविताएं खास मुद्राओं में लिखी गई हैं, इसलिए भाषा स्वतः बदल गई। हल्लो राजा, ये छंदाभासी कविताएं हैं, कविता है लयात्मक। हल्लो राजा। हल्लो राजा कभी कभी तो कठिन धूप में चल्लो राजा। हल्लो राजा कभी कभी तो कठिन धूप में चल्लो राजा। कभी कभी तो चिंता भय से गल्लो राजा। कभी कभी तो जठरा नल में जल्लो राजा। हल्लो राजा कभी कभी तो कठिन धूप में चल्लो राजा। कभी कभी तो चिंता भय से गल्लो राजा। कभी कभी तो जठरा नल में जल्लो राजा।
जब तिनके भर सुख की खातिर स्याह जंगलों से जैसे दुखों से जूझोगे तब बुझोगे। जब तिनके भर सुख की खातिर स्याह जंगलों जैसे दुखों से जूझोगे तब बुझोगे। प्रजा होना खेल नहीं है, किसी जन्म में इसका सुख से मेल नहीं है। जब तिनके भर सुख की खातिर स्याह जंगलों जैसे दुखों से जूझोगे तब बुझोगे। प्रजा होना खेल नहीं है, किसी जन्म में इसका सुख से मेल नहीं है। मैंने पूछा राजा कैसी है तुकबंदी, मैंने पूछा राजा कैसी है तुकबंदी, राजा बोले बेहद गंदी। एक कविता है, चल रंजनवा महानगर। चल रंजनवा महानगर, चल रंजनवा महानगर, जहाँ बसे आलोचक वर। चल रंजनवा महानगर, जहाँ बसे आलोचक वर। उन्हें सुना देना कविताई, उन्हें सुना देना कविताई, कर लेना घनघोर मिताई। लिख देंगे जब तुम पर लेख, होगी तेरी बड़ी हिताई। उन्हें सुना देना कविताई, कर लेना घनघोर मिताई। लिख देंगे जब तुम पर लेख, होगी तेरी बड़ी हिताई। काहे भटके डगर डगर, चल रंजनवा महानगर। हो जावेगा कविकुल राज, हो जावेगा कविकुल राज, बचे खुचे नोचेंगे खाज। हो जावेगा कविकुल राज, बचे खुचे नोचेंगे खाज। इस कविता सागर में देख, यह आलोचक नाम जहाज। हो जावेगा कविकुल राज, बचे खुचे नोचेंगे खाज। इस कविता सागर में देख, यह आलोचक नाम जहाज। चूक न मत कर अगर मगर, चल रंजनवा महानगर। और आखिर में कविता सुना रहा हूँ। मुझको इस बात का सौभाग्य है, इसी बंगाल से एक पत्रिका निकलती है वागर्थ, जिसमें बारंबार मैं छपा हूँ। और 2 बार जब विजय बहादुर जी संपादक थे तो इनर कवर पर उन्होंने मेरी 2 कविताएं छापी। एक कविता तो वही हल्लो राजा जो मैंने आपको सुनाई, और एक यह कविता है, बकरी मन अधिनायक जय है। बकरी मन अधिनायक जय है। कहा कसाई ने बकरी से, मैं तुझ पर मरता हूँ। कहा कसाई ने बकरी से, मैं तुझ पर मरता हूँ। श्रीकांत जी, कहा कसाई ने बकरी से, मैं तुझ पर मरता हूँ। तेरे सुंदर खुर कमलों पर उड़ अपना धरता हूँ। कहा कसाई ने बकरी से, मैं तुझ पर मरता हूँ। तेरे सुंदर खुर कमलों पर उड़ अपना धरता हूँ। पुनः कहा उसने बकरी से, चल दोनों चलते हैं। पुनः कहा उसने बकरी से, चल दोनों चलते हैं। दूर कहीं इस क्रूर जगत से यहाँ प्राण जलते हैं। बात कसाई की सुन बकरी खुशी खुशी मिमियाई। बात कसाई की सुन बकरी खुशी खुशी मिमियाई। बोली मैं भी तेरी खातिर छोड़ छाड़ सब आई। बात कसाई की सुन बकरी खुशी खुशी मिमियाई। बोली मैं भी तेरी खातिर छोड़ छाड़ सब आई। चला कसाई बकरी को ले एक गहन निर्जन में। चला कसाई बकरी को ले एक गहन निर्जन में। जहाँ पुकारें घुटकर मरती उसी भयानक वन में। चला कसाई बकरी को ले एक गहन निर्जन में। जहाँ पुकारें घुटकर मरती उसी भयानक वन में। कहा कसाई ने फिर उससे, सुन मेरी दिल जानी। कहा कसाई ने फिर उससे, सुन मेरी दिल जानी। प्यार मांगता त्याग
प्यार का मानी है कुर्बानी। कहा कसाई ने फिर उससे सुन मेरी दिल जानी, प्यार मांगता त्याग प्यार का मानी है कुर्बानी। प्रेम सत्य है केवल मिथ्या है ये अंजर पंजर, प्रेम सत्य है केवल मिथ्या है ये अंजर पंजर। कहकर वह उसकी गर्दन पर लगा चलाने खंजर। प्रेम सत्य है केवल मिथ्या है ये अंजर पंजर। कहकर वह उसकी गर्दन पर लगा चलाने खंजर। बकरी की बोटियां बेचकर मदमाता मस्ती में, बकरी की बोटियां बेचकर मदमाता मस्ती में। आ पहुंचा वह पुनः बकरियों की भोली बस्ती में। बकरी की बोटियां बेचकर मदमाता मस्ती में, आ पहुंचा वह पुनः बकरियों की भोली बस्ती में। अब ये थोड़ा उपदेश देगा बकरियों को। बोला उनसे अरे बकरियों फिरो न मारी मारी, बोला उनसे अरे बकरियों फिरो न मारी मारी। सुनो एक संदेश सुहावन बकरी गण हितकारी। बोला उनसे अरे बकरियों फिरो न मारी मारी। सुनो एक संदेश सुहावन बकरी गण हितकारी। जिस जगती में वधिक न बंधन क्षमा दया छाई है, जिस जगती में वधिक न बंधन क्षमा दया छाई है। जहाँ अहिंसा परम धर्म है जीवन सुखदाई है। जिस जगती में हरियाली चहुओर वास करती है और क्षितिज तक सिर्फ घास ही घास लाश करती है। उसी महाजगती का आमंत्रण लेकर मैं आया, उसी महाजगती का आमंत्रण लेकर मैं आया। नव आशाओं स्वर्गिक सपनों की सौगातें लाया। उसी महाजगती का आमंत्रण लेकर मैं आया। नव आशाओं स्वर्गिक सपनों की सौगातें लाया। यह सुन सभी बकरियां गाने लगी गान मन भाता, यह सुन सभी बकरियां गाने लगी गान मन भाता। बकरी मन अधिनायक जय हे बकरी भाग्य विधाता, बकरी मन अधिनायक जय हे बकरी भाग्य विधाता। वाह। मैंने आपकी जिस कविता को इसलिए कोट किया था कि उसके पहले एक गंभीर कविता चल रही थी, लेकिन जिन कविताओं की मैं अभी आपसे सुनाने की इच्छा जाहिर करता वे कविताएं आप सुना गए। अगले सत्र में और भी कविताएं आएंगी। आप कविता की गहरी समझ रखने वाले, कई पत्रिकाओं के संपादक और विद्यापति पुरस्कार प्राप्त कवि, आपका एक उपन्यास भी है मल्लू कठफोड़वा और कई कविता संग्रह